अबे कल्लू जल्दी से इसमें सर्फ डाल दे। अबे साले कल्लू तूने तो इसमें साइकिल का तेल ही डाल दिया। अब क्या करूं मैं, सारे कपड़े गंदे हो गए हैं। अरे पपलू भाई मेरे से गलती से हो गया ये। अबे कल्लू के बच्चे अब कपड़ों को गंदा मत कर दिया तू। अरे ये क्या हो गया, यहाँ फिर से कपड़े गंदे हो गए। अबे साले कल्लू के बच्चे फिर से तूने कपड़े गंदे कर दिए, भाग यहाँ से। देख भाई कल्लू, अब की बार बहुत मेहनत लगी है अच्छे से कपड़ों को सुखाना। अबे यार ये फिर से गिर गए मेरे से कपड़े। यार क्या हो रहा है मेरे साथ आज ये। अबे साले कल्लू के बच्चे फिर से तूने कपड़ों को गंदा कर दिया। चल तेरे को कपड़ों की तरह धोता हूँ मैं। आप लोग भी सब्सक्राइब कर दो दोस्तों।